So one person company, but it is a company which has only one person as a member, and it works on the principle of ordinary company. ठीक है, OPC जो है ये companies bill 2009 में पास हुआ था. ठीक है, the one bill was passed in the year 2009, companies bill. So it came into existence after passing of that bill, one person company. ठीक है, so I'm again explaining, one person company is the one which has only one person as a member and which works on the principle of ordinary company. So what was the purpose of forming a one person company? बेटे जिसमें one person काम करता है उसको हम sole proprietorship कहते हैं, right? So sole proprietorship is basically an unorganized form of business. Why it is unorganized form of business? Because there is no need of registration of sole proprietorship business, right? So if you want, you are a sole proprietor and you want to come into the organized sector, aap apne business ko ek recognition dena chahte ho, aap unorganized sector se organized sector mein move karna chahte ho, iske piche kuch bhi karan ho sakta hai. The reason could be people, you know, they hesitate to give you loan as a sole proprietor. Then other your suppliers may also hesitate to give you your raw material on credit. So because of these, you want to move from unorganized sector to organized sector. So now a sole proprietor can, you know, form a company without getting other people join him. अगर आपको कंपनी फॉर्म करनी है तो आपको एक पर्सन ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि मिनिमम टू मेंबर्स आर रिक्वायर्ड फॉर द फॉर्मेशन ऑफ ए प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, राइट? सो सोल प्रोप्राइटर ऑन इट्स ओन कैन नॉट और कुड नॉट कन्वर्ट इट्स सोल प्रोप्राइटर बिजनेस इनटू कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस. नाउ आफ्टर द ओपीसी केम इनटू एग्जिस्टेंस, इट बिकम्स ईजी फॉर द सोल प्रोप्राइटर to convert its unorganized business into organized business and without, you know, finding another member. He himself can take advantage of all the profits, of all the efforts put in by him. He does not want to share his profits, but at the same time he wants to take certain advantages of a company form of organization, which are, you know, limited liability, ठीक है, separate legal entity. So ये कुछ advantages हैं, perpetual succession, ये कुछ advantages हैं जो company form of organization को मिलती है, sole proprietor को नहीं मिलती. ठीक है, sole proprietor की liability unlimited होती है, उसका business और वो same ही entity होते हैं, separate legal entity नहीं होती है वो, और परपेचुअल सक्सेशन नहीं होता उसके बिजनेस का. उसका बिजनेस जो है इट सफर्स फ्रॉम लैक ऑफ कंटिन्यूटी. सो इफ ही वांट्स टू टेक एडवांटेज ऑफ ऑल दीज, ऑल इफ ही वांट्स टू टेक ऑल दीज एडवांटेजेस ऑफ ए कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, देन ही हैज टू, यू नो, मूव फ्रॉम दिस सोल प्रोप्राइटरशिप टू वन पर्सन कंपनी. सो बेटे ओपीसी को फॉर्म करने का प्रोसीजर वही है जो कि एक कंपनी को फॉर्म करने का है. ये प्रोसीजर हम फर्दर करेंगे, ठीक है. नेक्स्ट हमारा टॉपिक वही है, फॉर्मेशन ऑफ ए कंपनी. सो दिस प्रोसीजर विच इज टू बी फॉलोड फॉर द फॉर्मेशन ऑफ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी और पब्लिक लिमिटेड कंपनी, सेम प्रोसीजर बारिंग अ स्टेप और टू, सेम प्रोसीजर इज टू बी अडॉप्टेड इन द फॉर्मेशन ऑफ ए ओपीसी, दैट इज वन person company. Clear bete? Now let us discuss some of the features of one person company. Bete, first feature, only one person is required. You can note it down, though I will be sending its notes. Only one person is required for the formation of OPC. Okay, a single person, he can get his OPC registered and start the business under his own control. Okay, so one person is required. Second feature, bete,
जो ओपीसी है इसका स्टेटस इज जस्ट लाइक अ प्राइवेट कंपनी. द स्टेटस ऑफ ओपीसी इज इक्वल टू प्राइवेट कंपनी. ठीक है, सो ओपीसी के पास वो सारी प्रिविलेजेस हैं जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के पास होती हैं. वो कौन सी प्रिविलेजेस हैं कि इसको प्रॉस्पेक्टस इशू करने की ज़रूरत नहीं होती. ठीक है, इसको पब्लिक को अपने इश्यूज मिनिमम सब्सक्रिप्शन की कोई इसके ऊपर बाइंडिंग नहीं होती. गॉट इट. सो इस तरह की जो प्रिविलेजेस जो एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को मिलती है, सेम privileges and OPC gets, right? Then third feature beta, that is very important feature, which is appointment of a nominee. Appointment of a nominee. बेटे देखो, मैंने कहा जब OPC existence में आ गई तो ये इसमें एक feature आ गया perpetual succession. Perpetual succession को हम कैसे explain करते हैं? That members may come, members may go, right? But the company will remain as such, company will keep on working. But when OPC has just one member, if that person dies or retires, how will company continue? It's a common sense. If only one person is a member and that person dies, so there is no person to continue that company. So between in order to take advantage of perpetual succession, what is required is when OPC gets itself registered, it has to give the name of a nominee. You understand what is nominee? Nominee बेटे वो person होता है जो जिसको आपने nominate किया है कि कल को जब मेरी death हो जाएगी या मैं retire हो जाऊंगा तो you will be the one who will be the member of the company. आपने उसको nominate कर दिया, ठीक है, आपके बाद वो company को run करेगा. तो जब आप OPC register करा रहे हो तो आपने nominee का नाम लिख के देना है. लेकिन सिर्फ nominee के नाम लिख के देने से you know purpose will not be solved. A written consent of the nominated person has to be submitted to the registrar. ठीक है, एक रिटर्न कंसेंट. में ऐसे तो मैं कोई भी पर्सन, मैंने कहा अच्छा ये मेरी कंपनी रजिस्टर नहीं कर रहे हैं, ये मेरे को से नॉमिनी मांग रहे हैं, तो मैंने किसी भी अपने फ्रेंड का नाम लिख के दे दिया. एनीवन कैन डू दिस, बट दैट इन ऑर्डर टू अवॉइड दिस सिचुएशन बेटे, एक रिटर्न कंसेंट नॉमिनी से आपको लेना पड़ेगा. तो ओनली देन योर कंपनी कैन गेट रजिस्टर्ड. ठीक है, नेक्स्ट फीचर बेटे लिमिटेड लाइबिलिटी. जस्ट लाइक अ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, द लाइबिलिटी ऑफ द मेंबर ऑफ ओपीसी वुड बी लिमिटेड. ठीक है, जितना उसने कैपिटल इन्वेस्ट किया है बिजनेस में, उसकी लाइबिलिटी उस कैपिटल तक है, उसके पर्सनल एसेट्स जो हैं वो सेफ हैं. देन बेटे जब भी आप ओपीसी बनाते हो तो यू हैव टू राइट ओपीसी. आपने सपोज एक कंपनी बनाई एक्स वाई जेड, ठीक है, और इसका ये ओपीसी है, तो आपने ब्रैकेट में लिखना है वन पर्सन कंपनी. जिस तरह से प्राइवेट कंपनी के बाद प्राइवेट लिमिटेड वर्ड यूज होता है, उसी तरह ओपीसी के बाद ओपीसी ब्रैकेट्स में लिखा जाता है. ठीक है, इससे लोगों को पता चल जाता है कि इस कंपनी का एक ही मेंबर है, ये ओपीसी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है. राइट बेटे, दूसरा बेटे ओपीसी में एक जो मेंबर है, एक से अगर दो मेंबर है लेकिन वो जॉइंट होल्डर है. ठीक है, लाइक से एक्स एंड हिज एंड हर हस्बैंड, ठीक है, ये जॉइंट होल्डर्स हैं, तो उस केस में भी ये ओपीसी बन जॉइंट अगर उन्होंने होल्ड किया हुआ है शेयर्स को, देन इट इज जॉइंट होल्डर्स are regarded as one member. हम यहाँ पर दो person नहीं consider करेंगे, हम कहेंगे कि ये private limited company हो गई. नहीं, अगर आप as an OPC register करवा रहे हो अपने आप को और आप दो member हो, लेकिन आपने अपने आप को as an OPC register करवाना है, तो आप कैसे क्या करोगे? आप joint holdings करोगे बेटे. ठीक है, you will be having joint holdings. ठीक है,
और बेटे जो ओपीसी होती है उसमें जो नंबर ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं दैट इज वन, ऑब्वियसली वन मेंबर इज देयर तो नंबर ऑफ डायरेक्टर्स विल ऑल्सो बी ओनली वन। हाँ, लेकिन कंपनीज एक्ट में एक प्रोविजन दी हुई है बेटे कि अगर जरूरत हो तो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर्स कैन बी अप टू 15, बट जनरली ऐसा नहीं होता है क्योंकि एक ही पर्सन है तो वो एक ही पर्सन जो है वही डायरेक्टर बन जाता है कंपनी का। गॉट इट बेटे? लेकिन प्रोविजन है कि अगर आप डायरेक्टर ज्यादा रखना चाहते हो तो मैक्सिमम 15 नंबर ऑफ डायरेक्टर्स कैन बी देयर। ठीक है, तो अगर बेटे अगर आपके डायरेक्टर वन से ज्यादा है तो इट इज ऑब्लिगेटरी टू कॉल द मीटिंग ऑफ डायरेक्टर्स ट्वाइस इन अ ईयर। कम से कम साल में दो मीटिंग्स जो है वो डायरेक्टर के साथ होनी चाहिए। ठीक है, यानी 90 डेज से ज्यादा का गैप आपने दो मीटिंग्स के बीच में नहीं डालना है। ठीक है, अगर एक मीटिंग जो है 1 जनवरी को हुई है तो 3 मंथ्स के बाद दैट इज जनवरी फरवरी मार्च, तो 1 अप्रैल या 5 अप्रैल तक जितने भी दिन बनते हैं क्योंकि फरवरी 28 का होता है। ठीक है, तो आपको अप्रैल में दूसरी मीटिंग होल्ड करनी पड़ेगी, बट दैट ओनली व्हेन नंबर ऑफ डायरेक्टर इज मोर देन वन। अगर एक ही डायरेक्टर है बेटे फिर कोई मीटिंग करने की जरूरत नहीं होती है। ठीक है, इज इट क्लियर? देन अनदर फीचर बेटे परपेचुअल सक्सेशन। Perpetual succession, you know, that members may come, members may go, ठीक है, company will go on. So in case of OPC, if that person dies or he becomes unable, then the nominated person, ठीक है, जो member इस OPC का जो member है, इसने जिस person को nominate किया हुआ है, he will become the member of the company and company will continue to exist. ठीक है, अनलाइक इन द केस ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप। व्हाट हैपेंस इन द केस ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप बेटे? वंस द ओनर ऑफ द फर्म डाइज और ही बिकम्स इनेबल और ही बिकम्स ल्यूनेटिक और ही रिटायर्स, द फर्म और द बिजनेस कम्स टू एन एंड। वेयर एज ओपीसी के केस में बेटे अगर इसकी डेथ हो जाती है इस पर्सन की, या ये बीमार हो जाता है या रिटायर हो जाता है, तो जिस पर्सन को उसने नॉमिनेट किया हुआ है दैट पर्सन विल बिकम द मेंबर ऑफ द कंपनी एंड कंपनी विल कंटिन्यू टू एग्जिस्ट। इज इट क्लियर बेटे? देन बेटे सेपरेट लीगल एंटिटी। बेसिकली हमने अपने सोल प्रोप्राइटर बिजनेस को ओपीसी में कन्वर्ट इसीलिए किया था क्योंकि हम चाहते थे कि हमारा जो बिजनेस है वो एक सेपरेट लीगल एंटिटी बने, लोग हमारे बिजनेस को सीरियसली लें। तो सेपरेट लीगल एंटिटी का मतलब यही होता है कि ये जो अगर मैंने कहा ये एक्स वाई जेड एक ओपीसी है, ठीक है, इसका मेंबर जो है वो मिस्टर ए है, मिस्टर ए की एसेट्स और लाइबिलिटीज और इस कंपनी के एसेट्स और लाइबिलिटीज, इसकी एसेट्स और लाइबिलिटीज इसके अपने हैं, उनका इसकी एसेट्स के साथ कोई लेना देना नहीं है। लेट अस से ए के पास एक मर्सिडीज है, उसके पास एक बहुत बड़ा घर है, ठीक है, ये एसेट्स इसके अपने एसेट्स हैं, इसका एक्स वाई जेड ओपीसी के साथ कोई लेना देना नहीं है। तो कल को अगर ये बिजनेस डूब जाता है, इसके एसेट्स लिक्विडेट होते हैं, तो भी क्रेडिटर्स को हम पे ऑफ नहीं कर पाते, तो ए के एसेट्स को हम नहीं बेच सकते क्योंकि ये ए के एसेट्स हैं। हम कंपनी के लाइबिलिटीज को पे ऑफ करने के लिए सिर्फ कंपनी के एसेट्स ही सेल ऑफ कर सकते हैं। गॉट इट? सो सेपरेट लीगल एंटिटी ऑल्सो इम्प्लाइज दैट एक्स वाई जेड ओपीसी कैन ओन प्रॉपर्टी इन इट्स ओन नेम, इट कैन स्यू अदर्स, इट कैन बी स्यूड बाय अदर्स, इट कैन एंटर इन टू कॉन्ट्रैक्ट बाय इट्स ओन नेम। गॉट इट? So these are the features of one person company. So tomorrow if you want to set up a new business, right, but you don't want to share your profits with anyone,
आप कहते हो कि मैंने इतने एफर्ट्स करे हैं इस बिजनेस को फॉर्म करने के लिए, सारे के सारे एफर्ट्स मेरे लग रहे हैं, तो मैं किसी के साथ प्रॉफिट नहीं शेयर करना चाहता। साथ में आपको पीछे से ये भी डर है कि ऐसा ना हो कि आपके पैसे डूब जाएं और आपके पर्सनल एसेट्स भी बिक जाएं, तो इन दैट केस यू कैन फॉर्म 1 person कंपनी। ठीक है, सो आपको लिमिटेड लायबिलिटी का फीचर भी मिल जाएगा, परपेचुअल सक्सेशन भी मिल जाएगा, सेपरेट लीगल एंटिटी भी मिल जाएगी और आप एक ही पर्सन कंपनी फॉर्म कर सकता है, जो कि यू नो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में मिनिमम 2 members की रिक्वायरमेंट होती है, यहाँ पर ओनली अ सिंगल पर्सन कैन फॉर्म ए कंपनी। गॉट इट बेटे? तो बेटे सो फार वी हैव रेड अबाउट डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, सो वी हैव लर्न्ड दैट इफ any person wants to start a business, he can choose from sole proprietorship, partnership, cooperative society, HUF form of business, or even joint stock company form of organization, right? So far we have evaluated all the forms of business organization, we have discussed the features, we have discussed the merits and demerits of various forms of business organization. Now let us we have to decide whether we should go in for sole proprietorship, partnership, joint stock company, cooperative society or HUF form of business organization. So there are certain factors which can help us in choosing, making a choice, what type of organization should we choose for doing our business. Certain factors are there, bete. First factor being cost and ease in setting up an organization. ठीक है, तो बेटे अगर आप चाहते हो लीस्ट कॉस्ट में आपका बिजनेस स्टार्ट हो जाए और आपको कोई ज्यादा एफर्ट्स भी नहीं करने पड़े, तो यू शुड गो इन फॉर सोल प्रोप्राइटरशिप। बट इफ यू आर विलिंग टू पुट सर्टन एफर्ट्स एंड सर्टन कॉस्ट, देन पार्टनरशिप। बट इफ यू वॉन्ट टू सेट अप जॉइंट स्टॉक कंपनी, यू शुड नो दैट इट इज वेरी कॉस्टली अफेयर and it is not easy to set up a company form of organization. Lots of efforts, lots of money are required in setting up a joint stock company. So if you have no issues regarding the cost, no issues regarding the complexity in formation of business, you should go in for joint stock company. But if you have any issues regarding cost and ease, go for sole proprietor or partnership form of organization. Cooperative society के बारे में हम बेटे ज़्यादा, cooperative society basically एक ही motive के लिए बनता है, वो है service motive. ठीक है, वो profit motive के लिए नहीं होता, तो इसको हम generally नहीं लेते हैं. और HUF भी एक ऐसी form of organization है जो सिर्फ joint Hindu family business, जॉइंट हिंदू फैमिलीज ही सेटअप कर सकते हैं. ठीक है, तो मेनली चॉइस जो है वो करनी होती है इन तीनों फॉर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में. ठीक है, देन बेटे लायबिलिटी, इफ यू वांट टू कीप योर पर्सनल एसेट्स सेफ, गोइंग फॉर जॉइंट स्टॉक कंपनी, बिकॉज इन केस ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप एंड पार्टनरशिप लायबिलिटी इज अनलिमिटेड. So if you have no issues regarding unlimited liability, ठीक है, आपको लगता है कि आपने छोटे से स्केल पे ही बिजनेस शुरू करना है, आपके कोई ज़्यादा एसेट्स तो उसमें कैपिटल ना लग रही है उसमें, ना ही आपके अपने कोई पर्सनल एसेट्स हैं, ठीक है, आपको ऐसा कोई डर नहीं है अनलिमिटेड लाइबिलिटी का, तो यू कैन गो इन फॉर सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. बट इफ यू आर यू नो क्वाइट adamant on saving your personal assets, then joint stock company is the only feasible way of forming a business for you. Next है बेटे continuity. ठीक है, ये भी आपको पता है कि sole proprietorship
form of business organization suffers from lack of continuity. Same is the case with the partnership form of organization, whereas joint stock company form of organization has perpetual succession. Okay, members may come, members may go, but this company will continue to run its business. So agar aap chahte ho ke business aapka continued rahe, then joint stock company should be there. On the other hand, if you have no issues regarding the stability and continuity of the business, then you can go in for sole proprietorship or partnership form of organization. Next, have it a managerial ability. If your business requires specialized managers, ठीक है? आजकल जो है बेटे business जो है, अगर तो देखो local nature का अगर business है, तो एक individual जो है he is you know sufficient for the management. आप एक local level पे अपना काम कर रहे हो, जैसे एक general shop आपने खोली, आपके business पापा ने कोई business है, आपके पापा का जो local level पे आप operate कर रहे हो, तो उस केस में सोल प्रोप्राइटर सारी डिसीजंस ले सकता है, कोई स्पेशलाइज्ड मैनेजमेंट स्किल्स की जरूरत नहीं होती है. लेकिन अगर बिजनेस का स्कोप जो है वो वाइड है, ठीक है, देन मोर पर्संस आर रिक्वायर्ड टू लुक आफ्टर द बिजनेस एक्टिविटीज. इन दैट केस यू कैन मेक यूज ऑफ पार्टनरशिप फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ठीक, बट इफ द बिजनेस इज कैरिड ऑन लार्ज स्केल एंड एक्सपर्ट्स आर नीडेड for the management of the different departments of the organization. Organization is say divided into different departments like production, marketing, finance, and it is to be headed by experts. Okay, in that case you require managerial ability, specialized managers, then go in for joint stock company form of organization. ठीक है, क्योंकि experts को hire करने के funds ना तो सोल प्रोप्राइटर के पास रहेंगे और ना ही पार्टनरशिप अफोर्ड कर पाएगी. राइट, नेक्स्ट है बेटे कैपिटल कंसिडरेशंस. इन बिजनेस कैपिटल इन्वेस्टमेंट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर व्हाइल डिसाइडिंग अपॉन द फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है बेटे, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न सेटअप करना चाह रहे हो, तो ऑब्वियसली इट वुड रिक्वायर मोर कैपिटल then you know trading concern. So after you have estimated the capital requirements, you have to make choice of the form of organization. If you do not require much of the capital, agar aapko trading concern kholni hai, general store kholna hai, you know ek residential locality mein kholna hai, to usme bahut zyada funds ki zarurat nahi rehti hai. So you can make use of sole proprietorship. If you require more capital, then you can go in for partnership form of organization. But bete, if you require huge amount of capital, जैसे एक mobile manufacturing company set up करनी है आपको, या automobile manufacturing company set up करनी है, it obviously requires huge capital. So you would like to choose capital form, company form of organization. Got it bete? नेक्स्ट बेटे डिग्री ऑफ कंट्रोल. अगर आप चाहते हो आपके बिजनेस का कंट्रोल आपके हाथों में ही रहे, तो सोल प्रोप्राइटरशिप. लेकिन आप हल्का सा उसको डिवाइड कर सकते हो, ठीक है, शेयर कर सकते हो कंट्रोल को, फिर पार्टनरशिप. ठीक है, लेकिन अगर आपका कोई यू हैव नो यू नो रिस्ट्रेंट्स रिगार्डिंग लूजिंग द कंट्रोल ओवर बिजनेस, यू कैन गो इन फॉर जॉइंट स्टॉक कंपनी. बिकॉज बेटे इन अ जॉइंट स्टॉक कंपनी there is a separation of ownership and management. Ownership और management में difference है, which means अगर आप company के owner हो तो भी आप company को manage नहीं कर पा रहे हो, तो इसका मतलब आपको अपना control छोड़ना पड़ेगा अगर आप company form of organization set up करते हो. So if you have no issues regarding that, you can go in for company form of organization. नेक्स्ट इज बेटे नेचर ऑफ बिजनेस. कैसा बिजनेस जो है आप सेटअप करना चाह रहे हो? अगर तो बेटे आपका बिजनेस जो है कस्टमाइज्ड पर्सनलाइज्ड सर्विसेज है,
कस्टमाइज्ड या पर्सनलाइज्ड सर्विसेज, उस केस में सोल प्रोप्राइटरशिप इज द बेस्ट। जैसे कोई बुटीक खोलते हो आप, या सैलून खोलते हो, ठीक है, या इवन जनरल शॉप, जनरल स्टोर खोलते हो, ये कस्टमाइज्ड है, यहाँ पे पर्सनल कॉन्टैक्ट जरूरी है, ठीक है। तो अगर आपका बिजनेस कुछ ऐसा है तो सोल प्रोप्राइटरशिप। अगर बेटे आप कोई प्रोफेशनल सर्विसेज लोगों को दे रहे हो, जैसे लॉयर्स, सीए, दे जनरली यू कैन डू योर ओन रिसर्च बेटे। आप किसी भी सर्च करो जलंधर में लॉयर्स या सीए, ठीक है, यू विल फाइंड मोस्ट ऑफ देम आर फॉर्मड इन पार्टनरशिप। ऑन द अदर हैंड, अगर आपको मैन्युफैक्चरिंग में जाना है जिसमें बहुत ज्यादा कैपिटल की जरूरत है, ये नहीं कि मैन्युफैक्चरिंग सोल प्रोप्राइटर में नहीं हो सकती, हो सकती है, बट इफ लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में जाना है देन जॉइन स्टॉक कंपनी। सो व्हाट फॉर्म ऑफ, व्हाट इज द नेचर ऑफ योर बिजनेस, उसके ऊपर भी डिपेंड करता है आप कौन सी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन सिलेक्ट करोगे। गॉट इट बेटे?